ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਣ ਉਸ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਮਾਨਸਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਖਿਆਲਾ ਕਲਾ ਸਮਾਰਟ ਲੜਕੀਆਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੌਦੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਅਫਸਰਾ ਅਤੇ ਡੀਓ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਵੱਧੋ ਵੱਧ ਰਕਤ ਲਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਵਾਤਾਵਰਨ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਸਕੇ ਇਸੇ ਤਹਿਤ ਭਾਵੇਂ ਆਫਸਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖੀ ਹੈ ਉਤੋਂ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਜੋ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਵਿਦਿਆਰਥਣਾ ਉਸਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਦਰਕਤਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦਰਕਤਾਂ ਤੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਆਓ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਪੂਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਵੀ ਦਿਓ ਜੋ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਇੰਨੇ ਅਵੇਅਰ ਨੇ ਸਰ ਜੀ ਸਰਕਾਰੀ ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਖਿਆਲਾ में आपने पेड़ों का उद्घाटन किया क्या मामला है ये कैसे लगाया और क्या आप संदेश देना चाहते हैं तो पंजाब सरकार ने अभी प्लांटेशन ड्राइव कर रही है ठीक है तो मानसा में भी हम आज प्लांटेशन ड्राइव री प्लांटेशन ड्राइव का दिन मना रहे हैं फिर हम तो सारे डिपार्टमेंट्स साथ ऐसे पूरा मानसा में आज तकरीबन दो लाख की ट्रीज प्लान करने की कोशिश कर रहे हैं तो दो लाख अचीव करने की कोशिश कर रहे एक दिन में तो आज हम स्कूल पे तो बहुत अच्छा स्कूल है पूरा सहयोग मिला हमको एजुकेशन डिपार्टमेंट की सहयोग भी मिला उन्होंने भी बहुत बड़ा ड्राइव कर रही है तो इधर आया तो बहुत अच्छा लग रही है चंगा लग रही है तो सारे लोग हम इधर इतनी बड़ा स्कूल कमेटी आ गए तो ये हमको ये शो कर रही है कितनी इंटरेस्ट ले रही है पिंड में जो लोग हैं वो कितनी इंटरेस्ट ले रही है तो सारी के सहयोग से हम इधर भी प्लांटेशन ड्राइव किया और भी करेगा क्योंकि आज हमारे इस स्कूल पे तकरीबन थ्री फिफ्टी प्लान्स प्लान कर रही है तो हमारे वातावरण में बदलने के लिए अच्छा करने के लिए हम ये ड्राइव कर रहे हैं और स्पेशली मैं थैंक कर रही हूँ डी ओ मैडम ने और प्रिंसिपल साहब न ऐसे ऐसे त्यौहार जैसे सेलिब्रेट किया तो बहुत धन्यवाद हम और ये प्लांटेशन अभी किया और ये देखभाल भी करना चाहिए प्रिंसिपल साहब तो हम प्रॉमिस कर लें ये देखभाल करूँगा से करके करेगा, देखभाल सर सर एक तरफ तो हम पेड़ लगा रहे हैं पौधे लगा रहे हैं दूसरी तरफ एक पम्बे में तीन एकड़ जमीन में जो छः महीने के ऊपर पेड़ हुए थे उसको आ, साफ कर दिया और उसको ठेके पर दे दिया उस पर आप क्या कोई प्रतिक्रिया की है आपने कोई एक्शन लिया पम्बे डीओ साहब आज मानसा के ख्याला के सीनियर सेकेंडरी स्कूल स्मार्ट लड़कियों में पेड़ लगाए गए हैं आपने जो पेड़ लगाए हैं इसको कैसे लगा रहे हैं क्या संदेश आपका बच्चों को क्या मैसेज दे रहे हैं आम लोगों को क्या मैसेज दे रहे हैं उस पेड़ों के बारे में इसका बेनिफिट क्या लोगों को मिलेगा तो आज यहाँ पे सीनियर सेकेंडरी स्कूल में गाँव की पंचायत के साथ यहाँ साथ साथ पे तो आपको जैसे पता ही है कि जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से आज आज पिछले इस साल का जो टेम्परेचर है वो बहुत अप जा रहा है तो ये मैं कहूँगी कि पंजाब सरकार और शिक्षा विभाग का ये बहुत ही सराहनीय उपराला है कि ये स्कूलों के लिए और आम सारी जैसे पंचायत वगैरह सब जहाँ पे गवर्नमेंट लैंड है वहाँ पे ये पौधे लगाए जा रहे हैं तो आने वाले सालों में ये पौधे बढ़ के जो है जो पर्यावरण के लिए बहुत अच्छा साबित हो साबित होंगे और बच्चों के लिए ये मैसेज है आज जैसे सारे स्कूल्स में सुबह बच्चों को सेंसिटाइज किया गया पेस में और उनसे कोच भी लगवाई दिलवाई गई कि हम लोग ये जो पौधे लगाएंगे इनको हम खुद इनका पालन पोषण करेंगे और इनको संभालेंगे तो ये बच्चों को जैसे एक उनको आज जिम्मेदारी देगी दी दे गई है कि ये प्लांट आपका है तो मुझे लगता है कि वो इसको अपना समझ के इसको अपना जैसे पता है कि इसको आप अपनी इसकी माँ की तरह इसको पालन पोषण करना है तो वो बच्चे उसमें इंटरेस्ट लेंगे जरूर बहुत मैं समझती हूँ कि ये बिल्कुल ही बच्चे करेंगे तो ये आज हमारे स्कूलों में वन नाइनटी स्कूल्स में आ, सरकारी स्कूलों में सिक्सटी फाइव थाउजेंड के करीब हम पौधे आज लगा रहे हैं सारी तैयारियाँ है, हमने मुकम्मल कर ली हैं तो ये बहुत अच्छा हमारा काम जा रहा है सारे स्कूलों में ही आज थ्रेड चल रही है क्या मैम जो स्कूलों को बच्चों को आपने पेड़ों की जिम्मेवारी दी है उनको कोई ऐसे कोई रखा है अभी उसको अगर वो छः महीने इसकी केयर करते हैं तो उसको कोई इनाम प्राइज दिया जाएगा आ, जो मिया वक्त की जो फॉरेस्ट वाला जो कॉन्सेप्ट है वो भी अब इसमें जो डेंस फॉरेस्ट लगाने हैं उसमें जो वन विभाग है उसकी तरफ से सेक्रेटरी जो उनकी हैं तो उनकी तरफ से प्राइजेस रखे गए हैं कि उनको जो अच्छे होंगे हर सिक्स मंथ्स के बाद उनकी जो चेकिंग होगी सुपरवाइज किए जाएंगे और उनके जो अच्छे वाले होंगे तो उनको पंद्रह हज़ार दस हज़ार पाँच हज़ार ऐसे प्राइजेज उन स्कूल्स को दिए जाएंगे तो इससे भी बच्चों को थोड़ा इनिशिएटिव या उनको इनक्रेजमेंट मिलती है कि जो हम संभाल रहे हैं उसका हमें कुछ इंसेंटिव भी मिल रहा है तो बच्चे खुद ही बात खुद खुद इंटरेस्ट लेंगे इसमें साइड बाई साइड ਉਹ ਐਸੀ ਸਾਰੀ ਕੀ ਨਾਮਤ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਲੈਡੀ ਐਮ ਐਸ ਮੈਂ ਦਸਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦੀ ਵਿਦਿਆਰਥਣਾਂ ਮੈਂ ਸਿਕਰੀਸ ਨੇ ਇਸ ਕੈਂਡੀਸ ਮਾਰਕਸ ਤੋਂ ਕਲਾ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਅੱਜ ਬੇਟਾ ਤੁਸੀਂ ਪੌਦੇ ਲਾਏ ਨੇ ਇਹਦੇ ਕੀ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਸੇਜ ਦਿਓਗੇ ਪੌਦੇ ਗੁੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਫਾਇਦੇ ਨੇ ਪੌਦਿਆਂ ਰਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਇਕ ਨਿਚਿਤ ਨਿਚਿਤ ਚੋਣਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ ਦਾ ਸਥਿਰਕਰਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫਾਦਰਿਆਂ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਫਿਲਟਰ ਕਰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲੀਕ ਆਪ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੱਡ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੰਤ ਰੋਕਦੇ ਨੇਗੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੇ ਫਾਦਰਿਆਂ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਹਨੇਰਾਂ ਰੱਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣੇ ਦਿੱਤੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਖੋਜ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਖੋਜ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਫਾਦਰਿਆਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ ਆ ਕਿਨੇ ਕੀਤੇ ਤਾਉ ਉਸਨੂੰ ਚੌਵੀ ਕਾਂ ਟੈਕਸ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਇਨਐਸ ਦੇਣੇ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਰੁਪਇਆ ਲਗਾਉਣਾ ਤੇ ਉਸ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਨਾ ਹਰ ਇੱਕ ਸਲਿੱਟ ਕਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਹੋਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਦੇ ਲਾਭ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਰਥਡੇ ਤੇ ਕੀ ਕਰੋਗੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਰਥਡੇ ਤੇ 1 ਰੁਪਇਆ ਲਗਾਉਂਦੀ ਹਾਂ ਉਸ ਦੀ ਪੂਰੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਆਪ ਬਤਾਓ ਮੈਂ ਫੋਟੋ ਲਵਾਂ एक को बैठ साइड जो लायो बेटा लायो ठहरो जी ठहरो पकड़ करते एक मिनट मैं बिठाऊनी है बच्चे बैठ जाओ टीचर्स एक्साइटेड एक-एक टीचर नाल खड़ा हो जा